लेकिन क्या आपने सपीद कौववा देखा रहे हैं आप कहेंगे काला ही होता है लेकिन आज हमां कोई कैसी सपीद कवव के बारे में बताएंगे जुसके बारे में जुकवरा में आपने शाय म संपार हैं Thom पहली साल 2017 में भी सफना में सफीद कौवे को देखा जा चुछा है आम दोर पर सफीद कोवे काफी कम ही नजर आते हैं लेकिन कुरुना काल में ये दुरलपक्षी कैमरे में खेर हो गया कुछ लोगों को हमेशा से मानना होता है कि सफेद जानवरों के खास होता है और कुछ लोगों को ये मानना है कि इन जानवरों में चबतकारी बोल में होता है कुछ लोगों को यह मानना है कि इन सफेद जानवरों को देख लेने से तेवताओं को आशिरवाद मिलता है और जीवन भागशा नहीं हो जाता है हाला कि कौवे का रंग बतला होने के पीछे वैग्यानिक कारण है सफेद कोवा भी दूसरे काले कोवो जैसा ही होता है दिखेना दुवान शिक दोश लिव सेजन की वजह से कुछ कोवे का रंग सफेद हो जाता है डुनिया में कोवे के कई ऐसी प्रजातिया है जुन्ती शरीर पर कहीं नहीं सफेद नबबा होता है हलागे पुराणिक माने दाओं के अनुसर कोवे के सफेद से काले होनी की अलग कहानी है माने दाओं के अनुसर काफी समय पहले एक रिशी ने एक सफेद कोवे को अमरत ढूंडने बेजा और उसे आदेश दिया कि वो सिर्फ अम्रित की जानकारी लाकर दे लेकिन उसे पीना नहीं सालों की मैनत के बाद सफेद कौवे ने अम्रित को ढून निकाला लेकिन इतनी मैनत के बाद उसी भी अम्रित पिनी की लालसा जानी कौवे ने अम्रिद पी लिया और उसके बार इसकी जानकारी साधू को दी अम्रिद पीने के बात सुनकर साधू कौवे पर नाराज हो और उसे श्राप दिया कि वचन भंग करने के पेवज में अपनी जिसा पवित्र चौँच से पवित्र अम्रिद को चूठा किया है सब्सक्राइब को लेकर बख्षी बिशुशक्वियों का दाला है कि आखों कोवों में किसी एक का रंग सब्सक्राइब नर्मदा नदी के किनारे बसे जुस्त गाउं में यह सफेद कोवा देखा गया वहां कि इस थानी लोगों के मताबिक इसे तीक दियों से वह कोवा आग्सास भू रहा है जुलाजी के एक प्रोफेसर के मताबिर एल्विनियस्म प्रक्रिया पूरी नहीं होने के कारण कुछ कोवा बूल रंग से ठट जाता है और सफीद रंग का पैदा हो जाता है सफेद का बेक और यह बहुत ही रेर केस में देखने को मिलते हैं इनके सफेद रंग की बजा से इन्हें अपनी लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम्स फेज करना पड़ती हैं सबसे बड़ी बचा कहले कभी इन्हें अपने गुरुप में शामिल नहीं होने देते वो इन्हें मारते हैं और इन्हें अपना पार्टनर भी बहुत ही मुश्किल से मिलता है कर दो? झाल झाल